वलसाड जिला के उमरगांव तालुका में लगातार 3 दिनों से बारिश का मौसम बना हुआ है। उमरगांव तालुका एक आदिवासी और पिछड़ा इलाका है। आदिवासी और गरीब भूमि धारक धान की खेती करके अपना गुजारा करते हैं। लेकिन आज अचानक भारी बारिश से जमीन के साथ साथ गरीबों की आंखें भी नम हो रही थीं। कहीं कहीं फसल खड़ी है तो कहीं कटी हुई फसल पर बारिश का शिकार हो गई है। सड़क पर एक गरीब परिवार बारिश में अपने बच्चों के साथ अपनी फसल बचाने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे थे। सरकार को वास्तव में ऐसे गरीबों के मदद के लिए जल्द ही कुछ करना चाहिए।